हेलो फ्रेंड्स मुझे आपको स्वागत करुच्ची एचएम क्रिएशन यूट्यूब चैनल रे। तो फ्रेंड्स आज हूँ पोल्ट्री फार्मिंग 30 दिन। तो कौन सब रही प्रिपेरेसन पूरा वीडियो कहबी। तो ता पूर्व फ्रेंड्स तो आपण मैंने यदि प्रथम टाइम आम चैनल को आसछंती तो प्रथम सब्सक्राइब कर दिंतु आ बेल आइकन को क्लिक कर दिंतु कहीं वीडियो जो अपलोड करूँ आप फास्ट नोटिफिकेशन पाइबे। तो लेट करनी चलते वीडियो आरंभ करवा। तो फ्रेंड्स जो रही मेडिसिन कथा जो कहवा तो आपड़ यदि खरा हो तो भिटोसेल प्रोबायोटिक सहित सका देवे। तो सहीपरी ठीक 10टा 10:30 बेले तो आपड़ लिभर टर्निंग लगेदेवे। तो कहीं ग्रोथ मेडिसिन लगुच जेहेतु रात लगुच तो आप दाना अधिका कुकुड़ा खाऊे खाइबे। तो से आप लिभर टर्निंग लिभरटा ठीक रे फंक्शन कर। तो से जो हिट स्ट्रोक हुए तो सेटा हेब ना। तो हिट स्ट्रोक देखिए आप हिट स्ट्रोक हूँ कौन ना कुकुड़ा अधिका दाना खाई तो उल्टी की जो पड़ती तो हिट स्ट्रोक से कहती। तो से लिभर टर्निंग आप निहाती देवे। तो से आउ जो रहा फ्रेंड्स तो आपण मैंने इवनिंग जो टाइम रे तो स्प्रे आपड़ करेंगे जमी आप आगुरी मुझे बहुत बार स्प्रे आपड़ बायोबूस्टर हो कि B904 हो PQ15 हो भिरकनेस हो तो जेकोसी स्प्रे आपड़ा कंटिन्यू करेंगे। तो ता बाद आउ जो रही लिटरटा घंटा घंटे डेली करेंगे कहीं पूरा आप देखिपे आम जो लिटर सब मुंडा हो जोटा बोर्डिंग टाइम रे थिला जोटा फास्ट कुकुड़ा थे तो सही घर बसी जाइए कारण कहीं से टाइम आमर पाखापाखि 20-25 दिन काल वर्षा रहा। तो से लिटरटा टिके खराब हो जाइए। तो आप डेली लिटर केयर पकड़ा सहित ताकू घंटा घंटे कले लिटर खराब हो ना। तो फ्रेंड्स आउ ग्रोथ मेडिसिन कथा जो कहती कंटिन्यू आप 2 दिन कर दिन ग्रोथ प्रमोटर देवे आज भी कंटिन्यू करेंगे। तो कर सारापर आसंता काल ठारू आम भिटा ए आउ गोटे ग्रोथ मेडिसिन रोचे तो सहीटा को आम दबा 31 डे रु से मेडिसिनटा देवे। तो फ्रेंड्स आउ जो रहा ओजन कथा देखा आम जब 28 आम ओजन करते तो आज 30 है 2 दिन। तो आप 2 दिन 3 दिन छड़ा आप जो मार्किंग करते वीडियो आम कही मार्किंग अलदा दे मार्किंग करेंगे कुकुड़ा। तो से कुकुड़ा को आप ओजन करेंगे देखिए 2 दिन में केते दाना खाई तो से अनुपात केते ओजन होती। तो से मार्किंग करते सुविधा हम आपन को केते वेट है जानापी। तो फ्रेंड्स तो यहीपरी प्रोसेस रे आप वेट करेंगे। तो फ्रेंड्स रोची तो पुणी देखा नुआ एक नेक्स्ट डे रे। तो से विदाय दिंतु। तो फ्रेंड्स वीडियो भल लगी गोटे लाइक करेंगे कमेंट करेंगे और शेयर करने को जमा भी भूलें। तो रोची धन्यवाद।